أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آج ہم نور العزا میں ایک نئی فصل شروع کریں گے اور اس فصل کا تعلق ہے غسل کے سنن سے. غسل کی سنن کیا کیا ہیں بالترتیب ان کو یہاں پر بیان کیا جائے گا. ہم نے پیچھے کور کیا ہے موجبات غسل کو اور اسی طریقے سے ان چیزوں کو جو غسل کو واجب نہیں کرتی ہیں اور فرائض غسل کو. اب ہم کور کرنے جا رہے ہیں سنن غسل کو. غسل کے اندر کون کون سی چیزیں ایسی ہیں جو سنت کا درجہ رکھتی ہیں. سو فصل فی سنن الغسل، غسل کی سنتوں کے بارے میں فصل، یعنی یہ فصل غسل کی سنتوں سے متعلق ہے. یسن فی الاغتسال اثنا عشر شیئا، غسل میں 12 چیزیں سنت ہیں. غسل میں 12 چیزیں مسنون ہیں یا غسل میں 12 چیزیں سنت کا درجہ رکھتی ہیں. نمبر 1، الابتداء بالتسمیتی، بسم اللہ سے شروع کرنا، اللہ کے نام سے شروع کرنا. تسمیہ بولتے ہیں اللہ کا نام لینا، سما یسمی تسمیہ، اس کے معنی ہوتے ہیں نام لینا بھی اور اللہ کا نام لینا بھی. تو بالتسمیتی، نام لے کر، یعنی اللہ کا نام لے کر، اللہ کے نام کے ساتھ، اللہ کے نام کے ساتھ شروع کرنا. الابتداء بالتسمیتی، اللہ کے نام کے ساتھ شروع کرنا یا تسمیہ کے ساتھ شروع کرنا. والنیت، اور نیت کرنا، ارادہ کرنا. اور نیت اور ارادے کے بارے میں پیچھے آپ کو بتایا گیا ہے کہ کسے ارادہ کہتے ہیں، کسے نیت کہتے ہیں. لیکن ایک بات یاد رہے کہ اگر کوئی شخص ارادے کے بغیر اتفاقاً پانی میں گھس گیا یا برسات سے وہ بھیگ گیا اور خود بخود وہ نہا گیا تو اب فرض غسل ادا ہو جائے گا. اس کی طرف میں پہلے بھی اشارہ کر چکا ہوں. اور اگر وہ جنوبی تھا تو وہ کیا ہو جائے گا، اب وہ پاک ہو جائے گا. لیکن چونکہ اس نے ارادہ غسل نہیں کیا تھا لہذا یہ سنت ادا نہیں ہوگی، یعنی اس کا سنت چھوٹ جائے گا لیکن فرض اس کی ادا ہو جائے گی اور اس کا غسل مکمل ہو جائے گا. یعنی اس طریقے سے اگر کوئی نہا لے بغیر ارادے کے، باہر تھا، برسات ہو گئی، بھیگ گیا، ارادہ نہیں کیا تھا غسل کرنے کا، تو فرض ادا ہو گیا ہے. اب اگر چاہے تو اس کے ذریعے نماز پڑھ سکتا ہے، لیکن چونکہ ارادہ نہیں کیا تھا تو یہ سنت نہیں ادا ہوئی اس سے. نمبر 3، وغسل الیدین الی الرسغین، اور ہاتھوں کا گٹوں تک دھونا. رسغن کے معنی ہوتے ہیں گٹا، اور ہاتھوں کا گٹوں تک دھونا. یہ رسغین، یہ تثنیہ ہے، الی کی وجہ سے مجرور ہے، اور آپ کو معلوم ہے حالت الجر اور حالت النصب دونوں میں تثنیہ کا جو اعراب ہوتا ہے وہ یا نون ہوتا ہے. یہ رسغن کی جو جمع آتی ہے وہ ارساغ اور ارسغ آتی ہے. وغسل الیدین الی الرسغین، اور دونوں ہاتھوں کو گٹوں تک دھونا. نمبر 4، وغسل نجاست لو کانت علی بدنہ بانفرادہ، اور ناپاکی کا دھونا. لو کانت، اگر وہ ہو اس کے جسم پر، بے انفرادیہ، الگ، یعنی جب وہ غسل کر رہا ہے تو غسل کرتے ہوئے دیکھے کہ اس کے جسم پر اگر کسی خاص جگہ نجاست لگی ہوئی ہو تو اس نجاست کو بھی الگ سے دھونا. یعنی اگر وہ نہائے گا، پورے جسم پر پانی ڈالے گا تو فطری بات ہے کہ اس نجاست پر بھی پانی جائے گا اور پانی کے جانے کی وجہ سے وہ نجاست بھی صاف ہو جائے گی. لیکن کہہ رہے ہیں سنت یہ ہے کہ اس نجاست کی جگہ کو الگ سے بھی دھوئے، اور ایسا کرتے بھی ہیں عموماً لوگ کہ جہاں نجاست لگی ہے اس نجاست کے ایریے کو
बतौर खास अलग से भी उसकी सफाई की जाती है। तो वही कहा जा रहा है यहाँ पर कि ये एक मसनून अमल है। अगरचे जब हम नहाएंगे तो पानी वहां भी जाएगा और वो एरिया भी साफ हो जाएगा, लेकिन नजासत के एरिया को बतौर खास अलग से साफ करना भी एक मसनून अमल है। وغسل نجاسة لو كانت على بدنه بانفرادها، और नजासत का धोना अलग से अगर उसके बदन पर है। नंबर 5 وغسل فرجه ان لم تكن به نجاسة، और अपनी शर्मगाह का धोना अगरचे उस पर नजासत ना लगी हो। और अपनी शर्मगाह का धोना अगरचे उस पर नजासत ना लगी हो, नजासत का लगना वहां जरूरी भी नहीं है, इसके बगैर भी धोया जाएगा और ये मसनून है। وغسل فرجه وان لم تكن به نجاسه، और अपनी शर्मगाह का धोना अगरचे उसमें नजासत ना लगी हो। नंबर 6 ثم يتوضا كوضوئه للصلاه فيثلث الغسل ويمسح الراس، यहां ये बता रहे हैं कि फिर वो वजू करेगा बिल्कुल वैसे ही जैसे वो नमाज के लिए वजू करता है। यानी गुस्ल करने वाले मर्द और औरत क्या करेंगे कि जैसे नमाज के लिए वजू किया जाता है ऐसे वो वजू करेंगे, उसके बाद वजू करे जैसे कि नमाज के लिए वजू किया करते हैं या जैसे कि वो नमाज के लिए वजू करता है। ثم يتوضا كوضوئه للصلاه، ये का जो है हर्फ जार है, का उजू ही अपने उस उजू की तरह, للصلاه जो नमाज के लिए होती है, यानी फिर वो नमाज के लिए वजू की तरह वजू करेगा, यानी जैसे नमाज के लिए वजू किया जाता है। فيثلث الغسل، चुनाचे वो 3-3 मरतबा धोए, यानी अज्व को जैसे वजू में 3-3 मरतबा धोया जाता है, जिस जिस आज़व का धोना फर्ज है उस आज़व को 3-3 मरतबा धोए। सल्लसा युसल्लिसु माने होते हैं किसी काम को 3 मरतबा करना, बाबु तफ़ईल से है। फयुसल्लिसुल गस्ला, वो 3 मरतबा धोए, चुनाचे वो 3-3 मरतबा धोए, यानी वो आज़ा जो फर्ज है वजू में धोना, जैसे चेहरा है, हाथ है, पैर है। वयमसहुर रासा, और सर का मसा करे, सर का मसा भी करेगा। नंबर 7 वलाकिन्नहु युवखिरु गस्ल रिजलैन, लेकिन पैरों के धोने को मुअख्खर कर दे, यानी पैर को बाद में धोए, पैरों के धोने को क्या करे, मुअख्खर करे, उन्हें बाद में धोए। ओके वलाकिन्नहु युवखिरु गस्ल रिजलैन इन काना यकिफु फी महल यजतमउ फीहि अलमाउ, लेकिन वो पैरों के धोने को मुअख्खर कर दे अगर वो ऐसी जगह में खड़ा है जहां पानी जमा हो जाता है। इन काना यकिफु फी महल यस्तमिउ फीहि अलमा, इन काना यकिफु, अगर वो खड़ा है, फी महल, ऐसी जगह में, यजतमिउ फीहि अलमा, जहां पानी इकट्ठा हो जाता है, यानी अगर कोई शख्स जहां गुस्ल कर रहा है जिस जगह पर खड़ा होकर उस जगह पानी इकट्ठा हो जाता है, वो गुस्ल कर रहा है और पानी नीचे वहीं जमा हो जा रहा है, तो अभी अगर उसने पैर धो लिया तो कोई फायदा नहीं होगा, क्योंकि जो सारी गंदगी है ऊपर से सर से लेकर जिस्म को टच करती हुई जितनी सारी चीजें जाएंगी वो सब उसके पास, पैर के पास मौजूद रहेंगी। तो ऐसी सूरत में क्या होगा कि वो नजासत उसके पैरों में लगी हुई होगी, तो बेहतर यह है कि बाद में अलग से पैर को धो ले ताकि किसी भी तरह की गंदगी, आलाइश या नजासत उसके पैरों में ना लगी हुई हो। वलाकिन्नहु युवखिरु गस्ल रिजलैन इन काना यकिफु फी महल यस्तमिउ फीहि अलमा, लेकिन दोनों पैरों को बाद में धोए अगर वो ऐसी जगह में खड़ा है जहां पानी इकट्ठा हो जाता है या जहां पानी जमा हो जाता है। वकफा यकिफु या ज़रबा यज़रिबु से इसके माने होते हैं खड़ा होना, इज्तमा यज्तमिउ इज्तिमाअन के माने होते हैं जमा हो जाना, इकट्ठा हो जाना। उसके बाद है नंबर 8 सुम्मा युफीज़ुल माअ अला बदनिही सलासन अफाज़ा युफीज़ु इफ़ाज़तन, ये बाबुल इफ़ाल से है,
बाबुल इफ़ाल का ये इरेगुलर पैटर्न है, इल्मु सेगा वगैरह में इसकी खूब प्रैक्टिस कराई गई है। अफाज़ युफीज़ इफाजतन के माने होते हैं बहाना डालना, यानी पानी बहाना, पानी डालना। तो अफाज़ युफीज़ माने बहाना डालना, और अफाजल मा के माने होते हैं पानी डालना, पानी बहाना। तो कह रहे सुम्मा युफीज़ुल मा अला बदनिही सलासन, फिर अब वो अपने पूरे जिस्म पर 3 मरतबा पानी बहाए, यानी कि ये सारा अमल कर ले जब वो, बिस्मिल्लाह किया, नियत की, गट्टों तक हाथ धोए, अगर अलग से नजासत लगी थी तो उसको अलग से धोया और अपनी शर्मगाह को धोया, फिर उसके बाद वजू किया नॉर्मल जैसे नमाज के लिए वजू की जाती है, फिर उसके बाद 3 मरतबा धोया उसने हर आज़ू को, यानी 3-3 बार, और उसने मसा भी कर लिया। और अगर वो ऐसी जगह पर खड़ा है जहां पे पानी जमा हो जाता है तो दोनों पैरों को बाद में धोएगा। और फिर अब ये सारा जब अमल मुकम्मल हो जाए तो क्या करना है कि पूरे बदन पर अब पानी डालना है। सुम्मा युफीजुल मा अला बदनिही सलासन, फिर उसके बाद वो अपने बदन पर, अपने जिस्म पर 3 मरतबा पानी बहाए। वलविन गमसा फिल माइल जारी औ मा फी हुक्मिही व मकथा कदर अल वुज़ू वल गुस्ली फकद अकमल सुन्ना। और अगर वो डुबुक्की लगाए माए जारी में या बहते हुए पानी में, इन गमस इन गमिसु इन गिमासन, ये बाबुल इन्फ़िआल से आता है, इसके माने होते हैं डुबुक्की लगाना, गौता लगाना। तो कह रहे हैं वलविन गमस फिल माइल जारी, और अगर बहते पानी में उसने गौता लगाया, औ माफी हुक्म ही, या ऐसे पानी में गौता लगाया जो बहते पानी के हुक्म में है। वलविन गमस फिल माइल जारी, और अगर बहते पानी में, औ माफी हुक्म ही, या ऐसे पानी में जो माए जारी के हुक्म में है, हु की जो जमीर है ये राजे है माए जारी की तरफ, और अगर उसने माए जारी में यानी कि बहते हुए पानी में या ऐसे पानी में गौता लगाया जो माए जारी के हुक्म में है, वह मकस कदर उजू वल गुसली, और वो वहां वजू और गुसल की मकदार ठहरा रहा, यानी पानी में वजू और गुसल की मकदार ठहरा रहा, तो गोया कि उसने सुन्नत को मुकम्मल कर लिया। फकद अकमल सुन्नत, तो उसने अब सुन्नत को मुकम्मल कर लिया है, यानी उसकी सुन्नत अदा हो चुकी है। इसी तरीके से अगर बारिश हो रही है तो बारिश में इतनी देर खड़ा रहा जितनी देर में गुस्ल और वजू दोनों मुकम्मल हो सकते हैं, तो अब सुन्नत उसकी अदा हो चुकी है। ओके। वलविन गमस फिल माइल जारी औ मा फी हुक्मिही व मकस कदर अल वुदू वल गुस्ली फकद अकमल सुन्ना। और अगर बहते हुए पानी में या उस पानी में जो बहते हुए पानी के हुक्म में है उसने गौता लगाया और ठहरा रहा वजू और गुस्ल की बकदर, यानी इतनी मुद्दत तक के लिए, इतने ड्यूरेशन के लिए वहां पर ठहरा रहा कि उसमें वजू और गुस्ल मुकम्मल हो जाता है, तो अब क्या हो जाएगा, फकद अकमल सुन्नत, तो उसने सुन्नत को मुकम्मल कर लिया है, अब सुन्नत का सवाब उसे मिल जाएगा। ये ऐसी ऐसी सिचुएशंस होती हैं जो आजकल कम पेश आती हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि ये पेश नहीं आ सकती हैं, ये सारी चीजें आज भी हो जाती हैं, ऐसा हो सकता है। यानी कि मॉडर्न जो ह्यूमन लाइफ है उसको देखते हुए किताबों के बहुत से मसाइल ऐसे लगते हैं कि जैसे ये कैसे पेश आएगा, कहाँ होता होगा, लेकिन दुनिया बहुत बड़ी है, बहुत बड़ी है, अल्लाह की सरजमीन बहुत वसीउ व अरीज है, पता नहीं कहाँ कौन सी चीज़ हो रही है और कब कौन सा हादिसा सानहा, कौन सी हालत पेश आ जाए। ओके। ये अकमल सुन्नता में अकमल युकमिल इकमालन, ये बाबुल इफ़ाल से है, इसके माने होते हैं किसी चीज को मुकम्मल करना, कंप्लीट करना, फुलफिल करना। और ये मकस यम कुसु, ये नसरा यंसुरु से आएगा, इसके माने होते हैं ठहरना, स्टे करना, रुका रहना, ये नसरा यंसुरु से है। नंबर 9 में कह रहे हैं वयब तदी उफी सब बिल मैं इसी, और पानी बहाने में सर से आगाज करे, पानी बहाने में यानी अपने जिस्म पर जब वो पानी बहाएगा,
जब बकेट से पानी निकाल के हम डालेंगे अपने जिस्म पर, तो हम कहां से शुरू करेंगे? सर से शुरू करेंगे। सब्बा या सुब्बू के माने होते हैं बहाना। ये नसरा यंसुरु से है, ये दरअसल में था सबबा यसबुबु, जैसे जब्बा या जुब्बू आता है, ये लफीफ है। सब्बुल मा, पानी का बहाना। फी सब्बिल माई, पानी के बहाने में, यानी पानी उडेल देते हैं, जो गिराते हैं मग में या किसी चीज में लेकर, जब पानी हम किसी जगह गिराते हैं या कोई भी लिक्विड गिराते हैं तो उसको सब्बुन बोलते हैं, भरा और भर के फिर कोई चीज गिरा दी, तो यह है सब। इब्तदा यब्तदिउ के माने होते हैं आगाज करना, बिरासिही अपने सर के साथ। वयब्तदिउ फी सब्बिल माई बिरासिही, और पानी बहाने में सर से आगाज करे, और पानी बहाने में अपने सर से आगाज करे। नंबर 10 में कह रहे हैं वयग्सिलु बादहा मनकिबहुल अयमना सुम्मल अयसरा, और उसके बाद अपना दाहिना मोढ़ा। मनकिब के माने होते हैं मोढ़ा, अल अयमन के माने होते हैं राइट, दायां। सुम्मल अयसर, उसके बाद बायां। वयग्सिलु बादहा मनकिबहुल अयमना, और उसके बाद अपना दायां मोढ़ा धोए। सुम्मल अयसरा, और फिर बायां। तो ये मनकिबा, ये मंसूब इसलिए है क्योंकि ये यग्सिलु का मफ़ूल भी ही है, और अल अयमना ये मनकिब की सिफत है, और सुम्मल अयसरा, ये अयसरा भी जो है क्या है, ये भी यग्सिलु का मफ़ूल भी ही होने की वजह से मंसूब है। नंबर 11, वयुदल्लिकु जसदहु, और अपने बदन को मले। दल्ल का युदल्लिकु तदलीकन के माने होते हैं अच्छी तरह से मल मल कर, रगड़ रगड़ कर साफ करना, ताकि जो भी गंदगी हो जिसमें किसी भी तरीके की, वो खत्म हो जाए। वयुदल्लिकु जसदहु, और अपने बदन को मले। नंबर 12, वयुआली गसलहु, और लगातार धोए, और लगातार धोए, या लगातार जो है गुस्ल को जारी रखे, यानी ऐसा ना करे कि कुछ अज्व धो लिया फिर ठहर गया, फिर वो सूख गया, फिर उसके बाद कुछ अज्व धोया, फिर वो सूख गया, फिर कोई अज्व धोया, तो ये लगातार नहीं माना जाएगा। वजू में भी ये बात आती है, वला की बात आती है कि मुआलात होना चाहिए, वहां भी बताया गया था कि मुवालात करे, यानी कि ऐसा नहीं कि चेहरा धो लिया अब वो रुक गया एक दो मिनट के लिए, अब खुश्क हो गया चेहरा अब हाथ धो रहा है, या हाथ धो लिया फिर रुक गया, हाथ खुश्क हो गया अब चेहरा धो रहा है, तो मुवालात यानी लगातार बीच में कोई वक्फा किए बगैर, किसी भी तरह ठहरे बगैर, बिला वजह वजू को और गुस्ल को लगातार जारी रखे। वयुवाली गसलहू, और लगातार धोने को जारी रखे, जिस्म के धोने को, या लगातार गुस्ल को क्या रखे, जारी रखे। ये वाला युवाली मुआलात है, इसको यूं भी तर्जमा किया जा सकता है, और पै दर पै धोए। पै दर पै मतलब एक पूरा हुआ फौरन दूसरा शुरू कर दिया, कोई वक्फा नहीं है बीच में, और पै दर पै इसे धोए, यानी जिस्म को। एक बार फिर मैं तर्जमा कर देता हूं जल्दी से। फसलुन फी सुननिल गुस्ली, ये फसल या ये चैप्टर गुस्ल की सुन्नतों के बारे में है। युसन्नु फिल इग्तिसाल 12 शैयन, गुस्ल में 12 चीजें मसनून है। नंबर 1, अल इब्तिदाउ बित्तस्मियती, बिस्मिल्लाह के जरिए आगाज करना, या अल्लाह का नाम लेकर शुरू करना। नंबर 2, वन नियतु, और नियत करना। नंबर 3, वगसलुल यदैनि इलर रुसगैनि, और दोनों हाथों का गट्टों तक धोना। नंबर 4, वगसलु नजासतिन लौ कानत अला बदनिही बिन्फिरादिहा, और अगर उसके जिस्म पर कोई गंदगी लगी है तो उसे अलग से धोना। नंबर 5, वगसलु फर्जिही व इल्लम तकुन बिही नजासा, और अपनी शर्मगाह का धोना अगरचे उस पर नापाकी या नजासत ना लगी हो। सुम्मा यतवज्जउ कवुदूइही लिस्सलाती,
फिर या उसके बाद वैसे वजू करेगा जैसे वो नमाज के लिए करता है। फयुसल्लिसुल गस्ला, चुनाचे वो तीन तीन मर्तबा धोएगा। वयमसहुर रासा, और सर का मसा करे। नंबर 7, वलाकिन्नहु युअख्खिरु गस्ल अर-रिजलैन इन काना यक़िफु फी महल्लिन यस्तमिउ फीहिल मा, लेकिन अगर वो ऐसी जगह में खड़ा है जहां पानी जमा हो जाता है तो वो पैरों के धोने को मुअख्खर कर देगा, यानी पैरों को बाद में धोएगा। नंबर 8, सुम्मा युफीज़ुल मा अला बदनिही सलातन, उसके बाद अपने जिस्म पर तीन मर्तबा पानी बहाएगा। वलमिन गमस फिल मा जारी औ मा फी हुक्मिही, और अगर वो बहते हुए पानी में गौता लगा लेता है, या और अगर उसने बहते हुए पानी में गौता लगा लिया, डुबुक्की लगा ली, या ऐसे पानी में जो बहते हुए पानी के हुक्म में है, वह मकसा कदर उजू इवल गुसली, और वजू और गुसल के बकदर ठहर गया, फकद अकमल सुन्ना, तो अब उसने सुन्नत को मुकम्मल कर लिया है, यानी उसने सुन्नत अदा कर ली, उसकी सुन्नत अदा हो गई। नंबर 9, वयब्तदी उफी सब्बिल माई बिरासिही, और पानी डालने में, पानी बहाने में अपने जिस्म पर, यानी की और पानी बहाने में अपने सर से शुरुआत करेगा, अपने सर से आगाज करेगा। नंबर 10, वयग्सिलु बादहा मनकिबहु अल-अयमना थुम्मा अल-अयसरा, और उसके बाद अपना दाहिना मोढ़ा धोएगा और फिर बाया मोढ़ा, और उसके बाद वो अपना दाहिना मोढ़ा और फिर बाया मोढ़ा धोएगा। नंबर 11, वयुदल्लिकु जसदहु, और अपने जिस्म को मल मल कर धोएगा, अपने जिस्म को मलेगा। नंबर 12, वयुवाली गसलहु, और पैहम धोएगा या पै बपै धोएगा। वाला युवाली के माने होते हैं कोई काम पै दर पै करना। वयुवाली गसलहु, और पै दर पै धोए या पै दर पै धोएगा। अब हम इस पूरे चैप्टर का इंग्लिश ट्रांसलेशन देखते हैं। फसलुन फी सुननिल गुस्ली, दिस सेक्शन इज अबाउट द सुन्नह एक्ट्स ऑफ गुस्ल। सुनन सुन्नह एक्ट्स, सुन्नह एलिमेंट्स, अल गुस्ल गुस्ल। सो दिस चैप्टर और दिस सेक्शन इज अबाउट द सुन्नह कंपोनेंट्स ऑफ गुस्ल। युसन्नु फिल इग्तिसाली इथना अशर शैयन, 12 थिंग्स आर मसनून इन गुस्ल। युसन्नु फिल इग्तिसाली इथना अशर शैयन, इथना अशर शैयन 12 थिंग्स, युसन्नु आर मसनून, फिल इग्तिसाली इन गुस्ल, 12 थिंग्स आर मसनून इन गुस्ल। नंबर 1, अल इब्तिदाउ बित्तस्मियती, टू बिगिन बाय मेंशनिंग द नेम ऑफ अल्लाह, और बिगिनिंग बाय सेइंग बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल इब्तिदाउ, टू बिगिन, बित्तस्मियती, विद बिस्मिल्लाह, सम्मा युसम्मी तस्मिया, मीनिंग टू मेंशन द नेम ऑफ अल्लाह। अल इब्तिदाउ बित्तस्मियती, टू बिगिन बाय मेंशनिंग द नेम ऑफ अल्लाह। नंबर 2, वन्नियतु, एंड टू मेक एन इंटेंशन, अन्नियतु, टू मेक एन इंटेंशन, टू मेक नियह, नियह करना, इंटेंशन करना। यू हैव टू कीप अ वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट इन योर माइंड अबाउट द फर्स्ट वन, आई मीन अल इब्तिदा बित्तस्मिया। One has to mention the name of Allah, one has to say Bismillah before exposing one's awrah, exposing one's satr, before exposing one's private part. Okay, and now moving ahead to the third one, وَغَسْلُ الْيَدَيْنِ إِلَى الرُّسْغَيْنِ, and to wash both the hands to the wrists. الْيَد is hand, الْيَدَيْنِ, this is dual, this is musanna, and ar-rusghaini, ar-rusgh meaning wrist, and ar-rusghaini, this is dual musanna. Al-yadaini has ya-noon, and ar-rusghaini also has ya-noon, because in case of jar, the dual form gets ya-noon. So in halatul nasab and in halatul jar,
in the genitive case and in the accusative case, in both of them, a dual gets yanun. And in the nominative case, in halatul rafa, it gets alif nun. وَغَسْلُ الْيَدَيْنِ إِلَى الرُّسْغَيْنِ And washing both the hands to the wrists. Number four, وَغَسْلُ نَجَاسَةٍ لَوْ كَانَتْ عَلَى بَدَنِهِ بِانْفِرَادِهَا And washing an impurity separately if it is on one's body. No doubt, you will wash your whole body when you are doing ghusl. But if there is certain impurity on your body in a certain area, in that case, it is masnoon that we wash it separately. So washing an impurity separately if it is on one's body. And number five, وَغَسْلُ فَرْجِهِ وَإِن لَمْ تَكُنْ بِهِ نَجَاسَ غَسْلُ فَرْجِهِ فَرْج meaning private part. وَإِن لَمْ تَكُنْ بِهِ نَجَاسَ Even though there is no impurity over it. وَغَسْلُ فَرْجِهِ And washing the private part. وَإِن لَمْ تَكُنْ بِهِ نَجَاسَ Even though there is no impurity over it. نَجَاسَةٌ meaning impurity. And number six. ثُمَّ يَتَوَضَّأُ كَأُضُوئِهِ لِلصَّلَاةِ And then one should perform uzu in the manner of a normal uzu for salah. كَأُضُوئِهِ لِلصَّلَاةِ Like his uzu for the salah. Meaning one should make a normal uzu. فَيُثَلِّثُ الْغَسْلَ Washing thrice and wiping the head. فَيُثَلِّثُ الْغَسْلَ Washing thrice. Meaning washing the parts which we wash during uzu as an obligatory component, we should wash them here thrice. فَيُسَلِّثُ الْغَسْلَ Washing thrice, وَيَمْسَحُ الرَّأْسَ And wiping the head. فَيُسَلِّثُ الْغَسْلَ So he has to or he should wash thrice and he should wipe the head. Number seven, وَلَكِنَّهُ يُوَخِّرُ غَسْلَ الرِّجْلَيْنِ However, one should delay washing the feet. أَخَّرَ يُوَخِّرُ تَأْخِيرًا meaning to delay. This is on the pattern of تَفْعِيل. This is بَابُ التَّفْعِيل. غَسْلَ الرِّجْلَيْنِ Washing both the feet. However, one should delay washing the feet إِنْ كَانَ يَقِفُ فِي مَحَلٍ يَسْتَمِعُ فِيهِ الْمَاءُ If he is standing in a place where water gathers, إِنْ كَانَ يَقِفُ If he is standing فِي مَحَلٍ In a place يَجْتَمِعُ فِيهِ الْمَاءُ Where water gathers. Meaning, if someone is standing at a place where the water gathers while doing ghusl, So in that case, washing the feet should be delayed. The reason is that if the water that is falling off his body and gathers at the same place, so of course, that area will also be affected by that. So it is better, it is safer to wash the feet at the end. One should delay washing the feet. One should wash them at the end of the process. اجتمع يجتمع اجتماعا meaning together on the pattern of افتعال. ثم يفيض الماء على بدنه ثلاثا. And then one should pour water. أفاض يفيض meaning to pour الماء water على بدنه over his body ثلاثا thrice. Then one should pour water over his body ثلاثاً thrice. You see, أَفَازَ يُفِيزُ إِفَازَةً This is on the pattern of إِفْعَال, belongs to the إِفْعَال group, which means to pour water, to throw water. وَلَمِنْ غَمَسَ فِي الْمَاءِ الْجَارِي أَوْ مَا فِي حُكْمِهِ If a person immerses himself in flowing water, in running water, al-ma'ul jari,
फ्लोइंग वाटर, रनिंग वाटर, द वाटर विच इज फ्लोइंग, विच इज रनिंग, विच इज नॉट स्टैग्नेंट. सो इफ अ पर्सन इमर्सेस हिमसेल्फ इन फ्लोइंग वाटर औ मा फी हुक्मिही or something that has the status of a flowing water, or something or some other mass of water which has the status of flowing water. Wa makatha qadr al wuzu'i wal ghusli, and he remains there for the period of wuzu and ghusl, meaning for the period in which a person can easily do ghusl and wuzu. So if he stays for that duration, فَقَدْ أَكْمَلَ السُنَّةِ, so now he has completed the sunnah. He will get the reward of completing the sunnah, of doing the sunnah. وَلَمِنْ غَمَسَ فِي الْمَاءِ الْجَارِي أَوْ مَا فِي حُكْمِهِ, and if he immerses himself, if a person immerses himself in flowing water or something that has its status and stays there for the period of wuzu and ghusl, then he has completed the sunnah. In ghamasa yanghamisu in ghimasan, this is on the pattern of infial, meaning to get immersed in something, to dip into something. Al-ma'ul jari, this is mausuf and sifa. Al-ma'il jari, you have kasra at al-ma' and al-jari because they are preceded by a preposition, which is fi. Fi gives kasra. Makasa yamkusu, on the pattern of nasara yansuru, to stay, to remain. And akmala yukmilu, to complete. Number 9. Wayabtadiu fi sabbil ma'i bi ra'sihi. And one should start, one should begin with one's head when pouring water. When you start the process of ghusl, so you had to start pouring water from your head. So ibtada yabtadiu ibtidan, yabtadiu is mudare, and he should start fi sabbil ma'i, while pouring the water, bi ra'sihi, with his head. Sabba yasubbu, on the pattern of nasara yansuru, sababa yasubbu was the original form, but since two letters, identical letters, came together, so they were merged. Number 10, wa yaghsilu ba'daha mankibahu al-aymana, and then one should wash his right shoulder. Mankibahul ayman, right shoulder. Mankibun meaning shoulder. So wayaghsilu ba'daha mankibahul ayman, and then one should wash the right shoulder. Thumma al-aysara, and then the left one. Mankib is the singular and the plural is manakib. Al-ayman meaning the right one, al-aysar meaning the left one. Number 11, وَيُدَلِّكُ جَسَدَهُ, and one should then rub one's body. And by rubbing the body, you will be able to make it a deeper cleaning, more proper cleaning. وَيُدَلِّكُ جَسَدَهُ, and then one should rub one's body. دَلَّكَ يُدَلِّكُ تَدْلِيكًا, meaning to rub. And number 12, وَيُوَالِي غَسْلَهُ, one should maintain continuity while washing, and while washing the parts of the body, one has to maintain continuity. There should not be any interruption so that one part of the body becomes dry and after that again you start the process. So wala yuwali mu'alatan, this is on the pattern of mufa'ala. This means to maintain continuity, to do something with continuity, without interruption, without pausing. So alhamdulillah, we completed the English translation as well. And I hope that everything is clear. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.